ट्रेन अलग अलग प्रकार के हॉर्न बजाती है। जानिए क्या है मतलब। एक शॉर्ट हॉर्न का मतलब है कि ट्रेन यार्ड में आ गई है और ट्रेन की सफाई का वक्त भी हो गया है। दो शॉर्ट हॉर्न का मतलब है कि ट्रेन चलने के लिए तैयार है। तीन शॉर्ट हॉर्न का मतलब है कि लोको पायलट का इंजन से कंट्रोल खत्म हो गया है। चार छोटे हॉर्न का मतलब है कि ट्रेन में तकनीकी दिक्कत आ गई है। दो छोटे और एक लंबा हॉर्न, इसका मतलब किसी यात्री ने चेन पुलिंग कर दी है। एक लंबा हॉर्न का मतलब होता है कि ट्रेन इस प्लेटफॉर्म पर नहीं रुकेगी, वह सीधे जाएगी। 6 बार छोटे हॉर्न बजे तो समझ लेना चाहिए आगे खतरा है। यह हॉर्न बजाने से यात्री सतर्क हो जाएं। क्या आप ये ट्रेन के अलग अलग हॉर्न के मतलब जानते थे? कमेंट में जरूर बताना।